तो कल मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ठाणे में दिवाली के कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने जनता को संबोधित करते हुए बगावत को लेकर खूब मजाकिया अंदाज में बयान दिया। उन्होंने कहा, कल से दिवाली के फटाके फूट रहे हैं, हमने तो 3 महीने ही पहले ही फटाके फोड़ दिए। उन फटाकों की आवाज की गूंज आज तक गूंज रही है। ये विरोधी बोलेंगे नहीं। हमारे हित चिंतक आज भी फटाकों की आवाज का डेसिमल माप रहे, उन्हें आवाज मापने दीजिए। हमने बेधड़क कार्यक्रम किया। तो इस तरह का तंज कसा है उन्होंने उद्धव ठाकरे पर। उन्होंने कहा कि कल से दिवाली के फटाके फूट रहे, लेकिन हमने तो 3 महीने पहले ही फटाका फोड़ दिया, उसकी आवाज आज भी गूंज रही है। ये विरोधी नहीं बोलेंगे। हमारे हितचिंतक आज भी फटाकों का डेसिबल माप रहे, उन्हें फटाकों का डेसिबल मापने दीजिए। हमने 3 महीने ही पहले बेधड़क कार्यक्रम कर दिया। तो इस तरह का तंज कसा है मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने उद्धव ठाकरे पे। कल वे दिवाली के कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए ठाणे पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने जनता के साथ फोटो भी खिंचवाए और जनता को संबोधित भी किया।